हेलो दोस्तों, आज हम निकल चुके हैं पौड़ी से दिल्ली की ओर। और ये बीच में आज बहुत संडे के कारण जाम लगता हुआ और हम पहुंच चुके हैं मेरठ एक्सप्रेस वे। और जहां पे बहुत सारी धूल उड़ती हुई और बारिश, ऐसे लग रहा है गाड़ी ऐसे हिल रही है कि पता नहीं चल रहा, गाड़ी चलाई नहीं जा रही है। बहुत भयंकर तूफान आने वाला, आगे ऐसा रास्ता ही नहीं दिखाई दे रहा है। बहुत ज़्यादा तूफान